When we came here, the Registrar General was here, the DCP is here, Mr. Jatin Narwal, various other senior police officers are here. We were asked to show the High Court, Supreme Court order. We showed that. The names of those lawyers, in fact, Mr. Bunkins, two juniors who are actually on record in the Wakalatnama, they said, no, they will not be permitted. Only the lawyers, you know, sir, who were whose names were there. We said, yes, only those people will appear. They were asked to leave. When we were entering, there was a lot of sloganeering. I will tell you that all of us felt very anxious and there was fear in us. I repeatedly told the police and I told the Registrar General in as many words, please ensure his safety. There is a hostile environment on the Patiala House premises and his safety is paramount and we will have to be escorted till our vehicles. The sloganeering has continued. Thereafter, they went to the terrace here from where this court can directly be visible. And the sloganeering happened here. I again brought it to the attention of the Registrar General and the DCP, please remove these councils. This is an intimidating environment. Thereafter, when he was produced, he was immediately taken there. Our phones were also taken from us, which is unprecedented. And those phones were put away. We were told to wait here. We are waiting here. Our I cards were checked. We complied with every requirement by the Registrar General. Over our mobile phones, everything. The faculty member, Mr. Himanshu, he's gone with him to the restroom. Kanaiya, please come here. Without slippers. He has been assaulted while being brought to the court. Yeah, he was assaulted. Yes, he was assaulted. This courtroom. Yes, sir, then, no, that is what I'm saying, Kapil. No lawyer was allowed to come in. उसकी चप्पल उतर गई है पानी पानी है पानी जरा लाओ इसे टेस्ट पे देखो पानी एंड गेट अ सॉफ्ट ड्रिंक यू यू डार्क ग्लासेस ही इज अ सूटेड बूटेड मैन इफ आई कैन जस्ट फिनिश व्हाट आई एम सेइंग देयर आफ्टर ही देयर देयर एंड वी फील आई सडनली सेंस दैट देयर इज समथिंग हैपनिंग देयर बिकॉज़ आई कैन सी सम One man comes out and the DCP, who's the senior most officer here, this man is wearing dark glasses. He's wearing a coat, but it's not a lawyer's coat. It's right, just right. a black coat. Right. He asks him, aapka naam kya hai? This man takes off his dark glasses and says, main apna naam kyu batau? And he huffs him away and he walks past. Nobody stops him. How did that man come in through the security and how did he exit? Thereafter, and this is Mr. Himanshu, please tell. I raise objection. This is the JNU faculty the court member. The court registrar was standing next to me and I told him, High Court Kanaiya was pointing out that this guy has beaten me along with 25 other people, arrest him. I was shouting and all three High Court officials allowed him to go. I was shouting, I was telling the police officers that this guy is the one who has beaten Kanaiya, is saying, please stop him, please arrest him. And they allowed him to go. All of them allowed him to But Kanaiya ko pehle, they first beat him up outside. He's lost his chappals. The police officer accompanying has no nameplate because they were pulled. Thereafter, two men were allowed to come in. They beat him in their presence. And I'm absolutely scandalized, sir. 30 of them. And then those two people come in, assault him. The senior most officer allows them to go. And then they come and tell us, we don't know who they are. It has happened in front of our eyes and I have been them, saying this had is going to happen. At least 5 minutes, 5 to 10 minutes. He has his they basically were. Should you not ask the gentleman who was in charge of security? DCP Jatin Narwal. He has to say. And the Registrar High Court. Please can ask the Registrar the senior High Court. Most police officer who was in charge of security? Mr. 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 Because from New Delhi district. We'll have to report to the Supreme we'll have to report to his side of the world. And the court registrar, he played a very, very. Absolutely. I told him that this guy has been stopped. We are all here. She will have to come with us. He's a reporter. Yeah, absolutely. He's a criminal. जब इन्होंने आपको बताया कि वो बंदा यहाँ आया मार रहे हैं तो आपने उनको अरेस्ट क्यों नहीं किया? Sir, I immediately rushed. I didn't know by that time that they were the attackers. How did you allow the attack? How did you allow the attack to take place? Eight minute. Sir, how do you allow the attack to take place in court premises? Sir, attack hasn't taken place. What happened south? Your men are posted everywhere. Our men are. So what were they doing? Sleeping? नहीं सर सर हमारा अरेंजमेंट था और इनफैक्ट इसको बहुत अरेंजमेंट था क्या कि मारने दो उसने अरेंजमेंट सर जी सर बैंड नहीं था केवल काला कोट था तो नॉट ब्लैक
coming from the gate How did you know he was coming from gate number 5? Did you know that he's coming with an escort party? And who authorized that escort? Which escort? You yourself are saying. You yourself said that he came with an escort. Was he on your list? No. Why did he come there? Then how did he get in? See, and how did there he have were an different escort? Officers. What is his name? Have you now arrested him? Or you have allowed him to run away? No, we will identify and arrest him. What do you mean identify? How can he go away from the court premises? Listen, we didn't know that he's... What do you mean you don't know? What are your men doing? When he told you... Your men have instructions not to intervene. When he pointed out, why did you not arrest him? Did you not know of Supreme Court order? Just a minute. Did you not know of Supreme Court order? He had a copy of that. One second. That's why we had made the arrangement. You are deliberately doing it. No, sir. Nothing deliberate. We will ask for suspension of all these officers. Sir, we had made our arrangements, but since the escort party was from another district... Who is your number two? Please tell us. Who are the officers? Give us the name. I'll write it down. This is the escort party we brought. Give the names of all the officers. Whatever it is, when he told you that this fellow... I wasn't there inside. Who was there? Who was there? Mr. Meena was here or not? Tell me. From South District. Bulao. They are all hand in glove. The moment I got to know... Let's get to the bottom of it. The moment I got to know that the two persons sitting inside were the attackers. क्या नाम है आपका? सुशील कुमार. आप यहाँ थे? SHO तिलक मार्के. नहीं, आप यहाँ आपको पहले पूछो, आपको सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर पता था? एक मिनट, आपको सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर पता था सुबह? हाँ जी. हाँ ठीक है, तो आपने उस आदमी को आने कैसे दिया अंदर? मुझे नहीं पता सर, किस आदमी? ऑल राइट, आप इधर कब? आप शुभ का, आप कब से हैं? सरोजनी नगर SHO में, कोर्ट में सर. हाँ, हु इज द एडिशनल कमिश्नर हु वाज प्रेजेंट? अंदर हैं इधर. हु इज द एडिशनल कमिश्नर हु वाज प्रेजेंट? ही वाज प्रेजेंट हियर. वाज मिस्टर मीना प्रेजेंट इन द कोर्ट प्रीमाइसेस? अंदर से. आस्क हिम. प्रेजेंट वी मस्ट आस्क. कोई अंदर गया, वो आपकी लिस्ट पे नहीं था. आपकी लिस्ट में नहीं था? अंदर कैसे आया? अंदर गया. आप थे यहाँ? फिर वो जो बंदा जो लिस्ट में नहीं था, वो अंदर कैसे आया? तो हमें नहीं पता सर, हम तो एक्यूज के साथ. आप क्यों? नहीं, आप एक्यूज के साथ थे? वो बोल रहे हैं हम लॉयर हैं. उसकी पिटाई कैसे हुई? अगर आप अक्यूज के साथ वही बोल रहे थे, मैं लॉयर हूँ इनका. नहीं तो पिटाई कर सकता है. उन्हीं कलर उनको मार उसने मारा उन्हीं कलर उनको मार रहा है फिर जज साहब ने बोला कि मारा कि नहीं मारा उसने मारा उसको क्या नहीं ये मुझे नहीं पता. अच्छा, आपने पता नहीं? अंदर अंदर था सर, मैं अंदर सर. और आपने देखा नहीं? अंदर आया हूँ कोर्ट में सर, तब की बात. एक्यूज के साथ कौन था इनमें से? आपका क्या नाम है? एक मिनट, आपका क्या नाम है? वीरेंद्र जैन नाम है. क्या आपकी पोजीशन है? मैं ऐसे चाहूँ सर, वसंत कुंज साउथ. जो जिसको अंदर आने दिया वो कौन ऑफिसर थे? उनको बुलाओ ना. जिसने अंदर आने दिया वो कौन ऑफिसर? और जब पिटाई हुई जो अंदर थे बताइए, उनका नाम बताइए, सबका नाम बताइए प्लीज. और एक्यूज को कौन लेके आया था? देखिए, हमको सुप्रीम कोर्ट को रिपोर्ट करना है, तो आप बुलाइए प्लीज. We are first now passing responsibility on all police officers who are here. We must get the names of those guys. And we have to. It is their absolute duty to protect. नहीं नहीं, बैठने की कोई बात नहीं, उनको जल्दी बुलाइए. बैठने की क्या? कोर्ट रुका है हमारे लिए. कौन है ऑफिसर्स जो यहाँ थे, बाहर थे, जिन्होंने आने दिया? यहाँ थे और अंदर थे. Where did the assault take place? Where did the assault take place? Assault didn't take place here, sir. Where did it take place? Inside नहीं हुआ सर. Inside नहीं हुआ. रास्ते में कहीं हुआ है. अरे रास्ते में नहीं हुआ यार, he was telling. रास्ते पे भी हुआ. कहाँ हुआ? The, you call the three people, the registrar general and others, and I was pointing to them. Kanhaiya was pointing out to that guy. He was sitting in the corner. कि इसने यहाँ पे अंदर में अंदर में और बाहर में. आपके हिसाब से कोर्ट में अंदर हुआ है? इस कमरे में. उस कमरे में हुआ है. खड़े नहीं हो पा रहे सर, आप इधर. आप चिंता मत करो, क्या हुआ सर? पुलिस मुझे लेकर के आई तो सबसे पहले गेट पे इधर से आ रही थी, आई डोंट नो द नंबर. गेट के पास पहले मीडिया वालों ने घेर लिया. अच्छा. पुलिस ने उनसे मुझे बचाते हुए जो ही गेट के अंदर लेकर के आई,
उसके बाद एक मॉब ने वकील के कपड़े पहन रखे थे, उन्होंने मेरे ऊपर अटैक किया। अच्छा, इस दौरान गेट में कितनी देर अंदर थे, कितना अंदर बस घुसे ही, घुसे ही, ठीक है, एकदम घुसे ही थे। ऐसा लग रहा था कि जैसे वो एक तैयारी में बैठे हुए थे कि जिन्हें आएगा अटैक करें, क्योंकि जो लोग पीट रहे थे ना उसमें से कुछ लोग और लोगों को बुला रहे थे, अच्छा आ गया इस तरीके से। और पूरे रास्ते में गाड़ियाँ गिर गई, कभी मैं गाड़ी पे गिर गया। और वो जो जहाँ से जब हम कोर्ट एंट्री करते हैं वो जो मशीन होता है उसके दौरान जब धक्का दे करके मुझे अंदर किया जाता है, मेरा पैंट खुल गया, उसके बाद मेरे टी शर्ट, मेरे चप्पल खुल गए, मेरे पैर में इंजरी, मेरे पेट में लात से, घुसे से, एक आदमी से छूट रहा हूँ दूसरा आदमी। कितने पुलिस आपके साथ थे उस वक्त, उस समय कौन पुलिस, कौन पुलिस आपके साथ पहचानते हो? हम मेरे साथ जो पुलिस थे उनको भी पिटाई, कितने पुलिस उनकी भी पिटाई हुई, पुलिस की भी। तो फिर किसने बचाया, बचाया क्यों नहीं किसी, पुलिस वाले को सर, उसके पीछे में वो जो है साउथ डिस्ट्रिक्ट से है जो एस्कॉर्ट करके आ रहा था, क्या कर रही थी, अगर पुलिस वाला भी लाठी चार्ज क्यों नहीं मार रहा था तो क्या कर रहे थे, आपकी जिम्मेवारी नहीं है प्रोटेक्ट, पुलिस को भी ब्लेड लगाया ऐसे आप बोले? हाँ, एक और एक लड़की ने हमें दिया है, कुछ नहीं लगा होगा, अरे छोड़ो ना तुम, पुलिस को भी जो है 3 दिन से तमाशा बना रखा है आप सब, वो जो मुझे एस्कॉर्ट कर रहे थे उनकी पिटाई हुई है। और जो रिकॉर्ड कर रहे थे, कोई रिकॉर्ड कर रहा था ये? नहीं, अच्छा नहीं, और आगे बढ़ तो बाकी वहाँ और पुलिसमैन भी थे उस समय? पुलिसमैन थे सर, एक मॉब था, मॉब था और साथ पुलिसमैन भी तो थे, आसपास पुलिस वाले थे, वो लोग क्या कर रहे थे, पुलिसमैन थे, वो क्या कर रहे थे? वो तो सर मैं तो कुछ नहीं देख पा रहा था ना, मुझे तो गिरा दिया था, मुझे पीट रहे थे लात से, घुसे से, ठीक है, पेट में, चेस्ट, आप सुन रहे हो ना ये सब सर? तो दैट मींस द पुलिस वाज अराउंड देयर एंड दे डिड नथिंग। Now I want you to find out who those police officers are who were posted there and you give us the name. And first and foremost, just अंदर क्या हुआ उसके बाद? उसके बाद वो गेट तक जो है ना घुस गया है, उसमें से एक आदमी जो है वो चेज करते हुए ये सामने वाले कमरे में घुस जाता है, अच्छा, और पीछे जाकर के बैठ जाता है। मैं जो है कहता हूँ अपने जो हमारे टीचर हैं कि सर ये आदमी मुझे पीट रहा था, अच्छा। फिर जो है पुलिस जो है उस आदमी को पूछती है कि आप कौन है, तो रिप्लाई में कहता है कि तुम कौन हो, अपना आई कार्ड दिखा। इस तरीके से पूछता है, फिर कुछ फिर मतलब मुझे बाद में पता चला कि वो सुप्रीम कोर्ट के कोई ऑफिसर हैं, उनको कहने के बाद जो है हाई कोर्ट के ऑफिसर, उनको कहने के बाद वो जाता है, पुलिस को तो वो कुछ नहीं मान, और पुलिस के सामने से वो आदमी निकल, कुछ नहीं, पुलिस ने कुछ नहीं, कुछ नहीं, सामने से निकल गया, उसको वहीं पे पकड़ा जा सकता है पुलिस ने, मैंने कहा कि आदमी सर मुझे पीट रहा है, इस आदमी के ऊपर मुझे मालूम है कि किस पुलिसमैन ने आपको कहा था, इस आदमी के मेरे साथ जो खड़े थे सर, आपके साथ जो कौन खड़े थे, आप पहचान सकते हो? हां, मैंने उनको कहा है, पहचान सकते हैं आप अभी यहां से, पहचान सकते हैं, पहचान सकते हैं उनको, कौन है अभी? उनका जो है हमारी जो वकील आई है ना वृंदा, वो पूछे हैं कि आपका नेम प्लेट क्या है, आप इसको एस्कॉर्ट करें, मेरा हाथ वो पकड़े हुए, वो बोले कि धक्का मुक्की के दौरान मेरा नेम प्लेट गिर गया, उनको भी मैंने कहा हमने उनको कहा कि इस आदमी के खिलाफ कंप्लेन करना है मुझे, ये मुझे पीट रहा था, आई कैन आइडेंटिफाई, क्योंकि वो पहला आदमी था ना जो गेट के पास ही मुझे अटैक किया था, मैंने उसको देखा था। See, his safety is your responsibility. Even if a single hand is now on him, we will move for your suspension straight away. Let's be very clear, Mr. Do not give excuses. This is unbelievable. बाहर वाले, हाँ, right in the heart of Delhi. Don't follow. So you are now under Supreme Court's orders, not Commissioner Basi's orders. Let's be very clear about it. इसके साथ साथ वो बोल रहे हैं, गालियां दे रहे हैं, ठीक है, तो ये बस खड़े हुए हैं, साफ साफ मेंशन कर दिया है। तो नो टीवी शोड इन द आफ्टरनून, आई डोंट नो समबडी एल्स बीटन अप टुडे, लॉयर और नॉट, बट व्हाट दे आर सेइंग, आई थिंक दे आर हाईली पॉलिटिकली मोटिवेटेड पर्सन, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद इधर आए, हाँ इधर अंदर आ गए, फिर जो है मुझे बिठाया गया, लॉयर आई मेरे साथ, मेरे वकील ये प्रोफेसर साहब थे, उसके बाद उन्होंने पानी पिलाया, उसके बाद हम लोग थोड़ा बैठ कर शांत हुए, फिर जो है मेरी लॉयर ने पूछा कि इसका चप्पल कहाँ है, इसके कपड़े कैसे फटे, उसके बाद जो है फिर पुलिस को जो है जवाब मांगा कि कैसे आप कोर्ट प्रिमाइस में आपके रहते हुए ये पीट रहा है। उसके बाद मैं आया हूँ, मैंने जज साहब को कहा है, तो जज साहब ने कुछ नहीं किया, जज साहब को मैंने यही कहा कि सर मैं पहली बार जब आपके कोर्ट में आया था मेरे साथ 4 लोग थे, कोई अटैक नहीं हुआ था सर, नॉर्मली मैं प्रोड्यूस हुआ था और पूरा नरेट किया था इंसिडेंट, मैंने कहा था जज साहब को कि सर उस दिन मेरे पास कोई लॉयर नहीं था, आप याद कीजिए उस दिन, मैंने उस दिन भी कहा था कि मैं इस देश का एक नौजवान हूँ, मैं JNU में पढ़ता हूँ, PhD करता हूँ,
और ऐसे नहीं, ऐसे मुझे नहीं जो है, अरे हम तेरे साथ हैं ना, वो ठीक है, लेकिन मुझे ये बोल करके कि ये देशद्रोही है, मीडिया मेरा ट्रायल कर रही है, और पूरी मीडिया नहीं कर रही है, सिर्फ मैं, डोंट वरी, अब उसको छोड़ो बेटा, उसके बाद उसको छोड़ो, आज जब आपने, नहीं नहीं आज जज साहब आज को बताया, आज जज साहब ने क्या किया कि सर देखिए ये इतना हाईलाइट हो चुका है कि आज मैं आपको पहले दिन कहा था कि आई हैव फुल फेथ इन माय इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, आई एंडोर्स, ठीक है आप बताओ जज साहब ने क्या कहा, जज साहब ने कहा कि ठीक है हम देखते हैं, उन्होंने मेरे लॉयर ने कहा कि इसका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, जज साहब ने ये कहा कि आप बाहर ले जाएंगे तो फिर अटैक हो सकता है, इन्होंने उन्होंने ये रिप्लाई किया, तो मैं यहीं पे जो है डिस्पेंसरी से इसका इलाज कर रहा हूं, हमने ये कहा, हमने कहा कि सर आप नोट कीजिए, आप नोट कीजिए कि मैं दहशत में हूं, मैं डरा हूं, मैं आपके कोर्ट में नहीं प्रोड्यूस हो सकता, यू आर सेइंग आप रिक्वेस्टेड द कोर्ट टू टेक ऑल दीस फैक्ट्स ऑन रिकॉर्ड. He was a little reluctant, so we said he'll make a statement, which is what he was writing just now, and that will come on record. अच्छा उसके बाद कोर्ट के अंदर अटैक हुआ? For his protection in there. नहीं नहीं. We're very concerned there also. They tried. उस रूम का बताओ. वो आदमी ने किया कोशिश. मेरे साथ मेरे सर थे. और जो चश्मे वाले थे? वही आदमी इस रूम में घुसा है. और वो आदमी बैठ करके वो प्लान में था मेरे साथ कुछ जरूर करता, क्योंकि जिस तरीके से जानलेवा हमला हुआ है और वो मेरे साथ जिस तरीके इसका से मतलब बाहर कोई अरेंजमेंट नहीं था, गेट पे कोई अरेंजमेंट नहीं था, अंदर कोई अरेंजमेंट नहीं था, यही इससे साबित होता है. एक मिनट, व्हाट टाइम वाज दैट? दिस हैज हैपेंड बिटवीन 2:30 एंड सो आफ्टर सुप्रीम कोर्ट्स ऑर्डर वाज इट कम्युनिकेटेड टू पुलिस? यस यस, दैट्स इंपॉर्टेंट. कॉपीज ऑफ द ऑर्डर, ओके, दैट्स इंपॉर्टेंट, ठीक है. एंड वी वर फ्रिस्ट, हाउ डिड दैट लॉयर कम इन, दैट मैन कम इन, आई डोंट नो हु ही इज, पुलिस वाले ने, आई थिंक दैट्स वेरी सीरियस, इफ दे न्यू अबाउट द सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर, ऑफ कोर्स दे न्यू अबाउट इट, वी मस्ट Let's go out. Let's go out. Show us the place where that fellow came in. हाँ जी. Himanshu, आप बता दे, because you were present. हाँ बताइए. And don't attack this thing. And I made repeated appeals for security. They did not put security here. I repeatedly expressed apprehension. And they kept saying ha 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 and not listening to me. And this kind of security has come in now. When you people have arrived. Where was he? आप बताइए ना. He was brought in from here, sir. This was not the bandobast. I requested for bandobast. They would not listen. He was brought in from here. We were sitting in that room. The registrar general and the judge in charge. All the persons were present.